मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, माजिद गुराया यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। दोस्तों, मोबाइल रिपेयरिंग की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम मोबाइल फ़ोन के बैटरी कनेक्टर तब्दील करना सीखेंगे। मैं इस वीडियो के अंदर सैमसंग मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करूंगा, लेकिन मैं इंशाल्लाह आपको ऐसे समझाऊंगा कि कोई भी मोबाइल फ़ोन हो, आप आसानी से ये काम कर सकते हैं। मेरा मकसद सैमसंग मोबाइल फ़ोन के बैटरी कनेक्टर नहीं, बल्कि आपको टेक्निक समझाना है। आपको टेक्निक समझ में आ जाए, बाद में आप किसी भी मोबाइल फ़ोन के ऊपर उस टेक्निक को अप्लाई कर सकें। तो यहाँ पर देखिए, इसकी एक पिन जो है ये टूट गई है। सबसे पहले हमें जो है इन बैटरी कनेक्टर्स को रिमूव करना होगा। उसके लिए इस बोर्ड को मोबाइल फ़ोन पीसीबी होल्डर के अंदर फिट कर दें। दोस्तों, किसी भी कंपोनेंट को रिमूव करना हो, सबसे पहले इसके ऊपर फ्लक्स लगाया जाता है। आप दोस्तों, एक तरफ से मैं इससे ऊपर हीट डालता जाऊंगा और जब ये गर्म हो जाएगा फिर मैं इसको उठा लूँगा। तो दोस्तों देखिए, कुछ पॉइंट जो है बोर्ड के अंदर ही रह गए। मैं हॉट एयर गन से इनको भी उठा लेता हूँ। अभी गरम गरम काम है। ये मेरे पास कॉपर की वायर है, इस पर से मैं इंसुलेटर उतार लेता हूँ। इसको मैं फ्लक्स के अंदर डाल लेता हूँ ताकि सारी वायर के ऊपर जो है फ्लक्स लग जाए। अब हम इस वायर को यहाँ पर रख के सारा सोल्डर यहाँ से उठा लेते हैं। अब दोस्तों, ये जो पॉइंट बांध हैं इनको हम सुई से खाली कर लेते हैं। ये लीजिए जनाब, ये पॉइंट खाली हो गए। अब बैटरी कनेक्टर को इनकी जगह के ऊपर रख के आप देखिए कि क्या ये बिल्कुल ठीक हैं, अपनी जगह पर ऊपर प्रॉपर बैठे हुए हैं। जी जनाब, ये बिल्कुल अपनी जगह के ऊपर 100% ठीक बैठे हुए हैं। अब यहाँ पर हम इन्हें पक्का कर देंगे। पहले किसी एक पॉइंट को सिर्फ आपने लगाना है। जब एक लग जाए, अब बिला तकल्लुफ़ बाकी जो है वो भी लगा दीजिए। अब इन पॉइंट्स को लगाया जाएगा। अब इस तरफ से लगाया जाएगा। ये लीजिए नाज़रीन, हमारे बैटरी कनेक्टर कामयाबी से और बेहतरीन तरीके से तब्दील हो चुके हैं। तो दोस्तों, ये थे बैटरी कनेक्टर तब्दील करने के हवाले से हमारी आपको मालूमाती वीडियो। उम्मीद है आपकी मालूमात में इजाफा हुआ होगा। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, बहुत शुक्रिया माजिद गुराया यूट्यूब चैनल देखने का। दोस्तों, आपसे लाइक की रिक्वेस्ट है, अगर आप दे दें तो। अल्लाह हाफिज़।